हेलो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि जो हमारा Realme P4x 5G फ़ोन है, तो फ़ोन में आप कैसे इमरजेंसी अलर्ट हिस्ट्री को कैसे चेक कर सकते हैं। तो आज हम बात करने वाले हैं कि इमरजेंसी अलर्ट हिस्ट्री कैसे देखें। तो वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। तो सिंपली आप देख सकते हैं कि फ़ोन आइकन्स हैं कुछ इस तरीके से शो हो रहे हैं। यहाँ से आपको सेटिंग्स पे आना है, तो क्लिक करते ही फ़ोन सेटिंग से ओपन हो जाएगी। तो कैसे आप इमरजेंसी अलर्ट सेटिंग्स चेक कर सकते हैं, तो स्लाइड करना है। स्लाइड करते ही आपके पास डिवाइस आता है, सिस्टम सेटिंग्स का, जहाँ से आप हिस्ट्री वगैरह चेक कर सकते हैं इमरजेंसी की। तो सिंपली इमरजेंसी अलर्ट हिस्ट्री चेक करना चाहें तो इस पर क्लिक करेंगे, तो यहाँ पर जो भी इमरजेंसी अलर्ट हिस्ट्री होगी आप यहाँ से चेक कर सकते हैं, शो कर सकते हैं। यहाँ से आप सेटिंग्स पे जा सकते हैं, यहाँ से आप वायरलेस अलर्ट को ऑफ़ या इनेबल करके भी यूज़ कर सकते हैं। तो इस तरीके से इमरजेंसी अलर्ट हिस्ट्री को आप देख पाएंगे। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो हमारे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। थैंक यू। वीडियो शेयर करें।